दाढ़ी बनाने का कितना लेते हैं? 50 रुपया। मजाक कर रहे हैं क्या? पिछली बार तो 10 रुपया में बनवाए थे। रेट बढ़ गया है सर। अच्छा ठीक है ठीक है। हा ये कौन सी कर रहे हैं? बड़ा मजा आ रहा है। ये खोपड़ी मसाज है सर। अच्छा है, 50 रुपया में दाढ़ी भी बन गया और मसाज भी हो गया। सर खोपड़ी मसाज का अलग से 100 रुपया लगता है। क्या 100 रुपया? हम तो खाली दाढ़ी बनाने का 50 रुपया देंगे। 12 seconds later. सर हम तो खोपड़ी